हेलो फ्रेंड्स, हर घर की प्रॉब्लम होती है। ऐसी कुकर में कई बार समस्याएं आ जाती हैं जिन्हें हर लेडीज़ को फेस करना पड़ता है। जैसे कि हम जब भी लीड को लगाने जाते हैं तो हमारा जो प्रेशर कुकर है उसमें प्रेशर नहीं बनता है, कहीं ना कहीं से भाप निकलने लगती है। अब इमरजेंसी में जो ट्रिक मैं बताने वाली हूँ इसे आप फॉलो करिए और अपने काम को आसान बना लीजिए। तो देखिए, यहाँ पर हम 2 रबड़ बैंड ले लिए हैं, इस तरीके से लगा दिए हैं। कई बार क्या होता है कि कुछ ऐसी जगह होती है कुकर में जहाँ से हमारा प्रेशर निकलता है, बस वही उसी जगह के लिए आप इस तरीके से जुगाड़ू रबर बैंड लगा के अपने प्रेशर कुकर को ठीक कर सकते हैं इमरजेंसी में और अपने काम को कर सकते हैं। और जब भी आपको खाली टाइम मिले तो इन्हें फिर से ठीक करवा लीजिए, लेकिन इमरजेंसी के लिए यह ट्रिक बहुत ही बढ़िया है। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।